नमस्कार दोस्तों। भारत की एक दवा कंपनी द्वारा बनाए गए सर्दी खांसी की सिरप पीने से पश्चिमी अफ्रीकी देश गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत की खबर है। डब्ल्यूएचओ ने यह दावा करने के साथ ही इन सिरप को इस्तेमाल नहीं करने की चेतावनी जारी की है। दिल्ली में सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने इस मामले का जांच का आदेश दिए है। डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि ये प्रोडक्ट स्टैंडर्ड पर खरे नहीं उतर रहे हैं। ये सेफ नहीं है, खासकर बच्चों के लिए। इसके इस्तेमाल से गंभीर समस्या या फिर मौत का खतरा है। डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत लीवर के बेहद खराब हो जाने की वजह से हुई है। बहुत मुमकिन है कि इन सिरप के इस्तेमाल के चलते बच्चों की मौत हुई हो। डब्ल्यूएचओ ने रिपोर्ट में कहा है कि सिरप में डाई एथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा इतनी अधिक है कि इसकी वजह से इंसानों के लिए यह सिरप जानलेवा हो सकते हैं। दरअसल इन कंपाउंड की वजह से भारत में भी बच्चों की जान कुछ समय पहले जा चुकी है। इसमें 33 बच्चों की मौत हुई थी, लेकिन इन कंपाउंड पर बैन नहीं लगाया गया। डब्ल्यूएचओ ने मेडिकल प्रोडक्ट अलर्ट जारी किया है। यह न केवल गाम्बिया जैसे देशों के लिए बल्कि भारत के लिए भी बेहद चिंताजनक मामला है। अभी सवाल उठता है कि डाई एथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल में ऐसा क्या है और क्यों यह इतना खतरनाक है। डाई एथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल का जिक्र डब्ल्यूएचओ की रिपोर्ट में है। यह ऑर्गेनिक कंपाउंड है। इसमें न खुशबू होती है और न ही कलर। यह मीठा होता है और बच्चों के सिरप में सिर्फ इसलिए मिलाया जाता है ताकि आसानी से बच्चे इसे पी सके। दवाओं में कंपाउंड अधिकतम 0.14 मिलीग्राम पर केजी तक मिलाया जा सकता है। 1 ग्राम पर केजी से ज़्यादा मिलाने पर यह मौत के कारण बन सकता है। डब्ल्यूएचओ या इस सिरप को बनाने वाली कंपनी की तरफ से अभी तक कोई खुलासा नहीं किया गया है कि जिन दवाओं से मौत हुई है उसमें इन कंपाउंड की कितनी मात्रा थी। हमारा तो सवाल है कि दवाओं में डाई एथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल पर भारत में प्रतिबंध क्यों नहीं है, जबकि हम लोग देखें कि डाई एथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल कंपाउंड का दवाओं में इस्तेमाल अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के अन्य देशों में प्रतिबंधित है। भारत में भी 2 बार इन केमिकल कंपाउंड की वजह से त्रासदी आ चुकी है। हाल में ही 2020 में चंडीगढ़ पीजीआई के डॉक्टरों ने सेंट्रल ड्रग अथॉरिटी को एक कफ सिरप कोल्ड बेस्ट की शिकायत की थी। इस कफ सिरप के इस्तेमाल में से जम्मू कश्मीर के उधमनगर के 12 बच्चों की मौत हो गई थी। इस कफ सिरप में डाई एथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ था। डाई एथिलीन ग्लाइकॉल एक सॉल्वेंट है जिसका इस्तेमाल दवाओं और खासकर सिरप में किया जाता है, मगर इसकी मात्रा प्रति 1 किलो में 0.14 मिलीग्राम से ज़्यादा नहीं हो सकती। बच्चों के सिरप में सॉल्वेंट के तौर पर मुख्यतः प्रोपिलीन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल किया जाता है, मगर इसके मुकाबले डाई एथिलीन ग्लाइकॉल सिरप सस्ता पड़ता है। इसी वजह से फार्मा कंपनियां इसका इस्तेमाल करती है। आइए जानते हैं कि डब्ल्यूएचओ की रिपोर्ट में क्या कहा गया है। डब्ल्यूएचओ ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि सितंबर 2022 में 4 कप सिरप का इस्तेमाल गाम्बिया में किया जा रहा था। ये चारों कप सिरप स्टैंडर्ड्स पर खरे नहीं उतर रहे थे। लैब में इसकी जांच की गई तो पता चला है कि इन चारों सिरप में डाई एथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा ज़्यादा थी, जिसे स्वीकार नहीं किया जा सकता था। ये गैर जरूरी थी और इंसानों के लिए दोनों कंटेंट जहरीले हैं और इनके इस्तेमाल स्वास्थ्य के लिए घातक साबित हो सकते हैं। इन सिरप में शामिल किए गए कंटेंट का मानव शरीर पर जहरीला असर पड़ता है। इससे पेट में दर्द, उल्टी, डायरिया, यूरिन न कर पाना, सिर दर्द, अनस्टेबल मेंटल कंडीशंस और किडनी में इंजरीज हो सकती है और जिससे मौत की वजह बन सकता है। डब्ल्यूएचओ ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि चारों सिरप हरियाणा की मेडेन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी बना रही है। सवालों में घिरे चारों कप सिरप का नाम प्रोमाथाजिन ओरल सॉल्यूशन, कोफेक्समलिन बेबी कप सिरप, मफाक बेबी कप सिरप और मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप है। फार्मास्यूटिकल्स कंपनी ने
अभी तक डब्ल्यूएचओ को इन सिरप के बारे में सुरक्षा और क्वालिटी की गारंटी नहीं दी है। हालांकि यह प्रोसेस अभी भी चालू है और देखते हैं कि फार्मास्यूटिकल्स कंपनी की ओर से क्या जवाब दिया जाता है। डब्ल्यूएचओ ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि इन प्रोडक्ट की किन किन देशों में सप्लाई की गई है और सप्लाई किस तरह की गई है, इसकी तुरंत पहचान होनी चाहिए। डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि ऐसे घटिया प्रोडक्ट का इस्तेमाल कतई न करें। अगर आप और कोई ऐसे प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रहे हो और कोई गंभीर साइड इफेक्ट दिखाई देता हो तो तुरंत मेडिकल एक्सपर्ट के पास जाए। इसके अलावा अपने देश के संस्थाओं को भी सूचित करें। आद्या साइंटिफिक सोसाइटी का आपसे निवेदन और सुझाव है कि सिर्फ ऑथराइज्ड डॉक्टर का प्रेस्क्रिप्शन का इस्तेमाल करें। झोला छाप डॉक्टर्स या दवा बेचने वालों के सुझाव पर कोई दवा न ले, क्योंकि जान है तो जहान है। आशा करता हूं कि इस सेशन में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुमूल्य और उपयोगी होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके। जय हिंद, जय भारत।